हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों। अगर आपके फ़ोन के स्पीकर की आवाज़ भी बहुत ज़्यादा कम हो गई है और आप सोच रहे हैं कि आपको स्पीकर चेंज कराना पड़ेगा, यानी कि आपके जो स्पीकर की आवाज़ है जैसा नया आपका फ़ोन था उस प्रकार से नहीं आ रही है। जैसे-जैसे आपका फ़ोन पुराना होता रहता है उसके स्पीकर की आवाज़ भी बहुत ज़्यादा कम होती रहती है। ठीक है दोस्तों, तो आज आपको इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूँ जिस ट्रिक को करने के बाद में आपका जो स्पीकर है उसकी आवाज़ 700 गुना तक बढ़ जाएगी। जी हाँ दोस्तों, आपकी आवाज़ बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाएगी। आप जितनी चाहे मैक्सिमम कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, लेकिन उसके साथ में मैं आपको बताऊंगा कि ये किस तरीके से आपको करना है। आपको कुछ भी नहीं करना है, आपको कहीं पर आपके फ़ोन को नहीं लेकर जाना है, ठीक है? ना ही आपको अपना फ़ोन का स्पीकर जो है वो चेंज कराना है, ठीक है दोस्तों? तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि जब भी हम नई वीडियो डालें आपके सामने नोटिफिकेशन सबसे पहले आए। हेलो, मेरा नाम है मुकेश। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों उसके लिए आपको क्या करना होगा, उसके लिए आपको प्ले स्टोर में आ जाना है, ठीक है? प्ले स्टोर में आने के बाद में आपको ये वाला वॉल्यूम जो है यहाँ से स्पीकर ये वाला डाउनलोड कर लेना है, वॉल्यूम बूस्टर, ठीक है? देख लेना आप लोगों, ये वाला एक छोटा सा ऐप आपको डाउनलोड करने का पड़ेगा और बहुत ही कम एमबी का है, ठीक है दोस्तों? ये मैंने पहले से डाउनलोड कर रखा हुआ है, ठीक है दोस्तों? तो मैं क्या करूँगा, यहाँ से इसको ओपन कर लूँगा, ठीक है? देखिए जैसे ये वाला ऐप है तो मैं यहाँ से इसको ओपन कर लेता हूँ। दोस्तों ओपन करने के बाद में कुछ इस प्रकार का इंटरफेस जो है आपके सामने आ जाएगा, ठीक है? अब दोस्तों आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पर इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। आपको यहाँ पर एक सेटिंग्स का ऑप्शंस दिख रहा होगा, आपको यहाँ पर सेटिंग्स वाले पर क्लिक कर देना है, ठीक है? सेटिंग्स वाले पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। काफ़ी सारे यहाँ पर आपको ऑप्शंस दिख रहे होंगे, ठीक है? आपको यहाँ पर नंबर 2 पर सेटिंग्स का एक ऑप्शन है, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है, ठीक है? दोस्तों यहाँ पर क्लिक करने के बाद में देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है मैक्सिमम अलाउड बूस्ट, ठीक है? तो आपको यहाँ पर क्या करना है, अवॉइड वुड्स, आपको यहाँ पर इस पर क्लिक कर देना है और देखिए आपके जो फ़ोन की साउंड है वो यहाँ से आप मैनेज कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है? तो यहाँ पर देखिए 60% पर होता है। अगर आप चाहें तो इसको यहाँ से 70 कर सकते हैं, 80 कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं यहाँ पर 80 पे कर देता हूँ, ठीक है? अभी दोस्तों देखिए यहाँ पर 80 पर करने से क्या होगा कि आपके जो स्पीकर की आवाज़ है वो बहुत ज़्यादा यहाँ से इंक्रीज़ हो जाएगी। लेकिन दोस्तों वीडियो को पूरा देख कर जाना, अभी इसमें और भी सेटिंग्स बाकी है, ठीक है? आपकी आवाज़ जो है स्पीकर की बहुत ज़्यादा बूस्ट हो जाएगी। अगर दोस्तों आप यहाँ पर 90 या 100 पे करते तो आपका जो स्पीकर है वो डैमेज भी हो सकता है, ठीक है दोस्तों? क्योंकि यहाँ पर करेंगे तो बहुत ज़्यादा आवाज़ हो जाएगी, इससे आपका जो स्पीकर है वो डैमेज भी हो सकता है। तो आप क्या करेंगे, आपको सिर्फ 80 तक ही रखना है, ठीक है दोस्तों? यहाँ पर 80 आपको रख देना है। अब यहाँ से आपको बैक जाना है, ठीक है? बैक जाने के बाद में देखिए यहाँ पर एक बूस्ट लिखा हुआ है, तो आपको क्या करना है, बूस्ट को ये 0 पर होगा, आपको यहाँ पर 20 पर कर देना है, ठीक है दोस्तों? आपको इसको यहाँ पर मैक्सिमम 20 पर ही रखना है, इससे ऊपर आपको बिल्कुल भी नहीं रखना है। अगर आप 20 से ऊपर रखते हैं, 20 से ऊपर, तो समझिए कि आपका स्पीकर अगर डैमेज होता है तो उसके ज़िम्मेवार खुद आप होंगे, क्योंकि इसमें वार्निंग भी लिखी है। क्योंकि इसमें 40% देखिए लास्ट लिखा हुआ है, लेकिन आप यहाँ पर 20 ही करेंगे, ठीक है? क्योंकि 20 पर भी बहुत ज़्यादा आवाज़ हो जाएगी। अगर आप इसको बूस्ट करेंगे या फिर उसको 100 करेंगे तो बहुत ज़्यादा आपको आवाज़ मिल जाएगी, इससे आपका स्पीकर जो है वो डैमेज भी हो सकता है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर को बिना रिपेयर कराए बहुत ही आसानी से आवाज़ बूस्ट कर सकते हैं और बहुत ज़्यादा मैक्सिमम भी आवाज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, शुक्रिया।